Hello, Assalamu alaikum. Welcome back to the another gaming video. तो मैंने आपको कल अपने व्लॉग में बताया था कि आज मैं 2x2 का ट्यूटोरियल और इस क्यूब को सॉल्व करूँगा। तो आज के इसका पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, फिर इसका ट्यूटोरियल दे देंगे आपको। तो टाइम वेस्ट करने से अच्छा हम शुरू करते हैं। ये आपके सामने भी एक दफ़ा मैं कर देता हूँ उसको ऐसा थोड़ा सा। ठीक है, इसको थोड़ा सा कर देते हैं। टाइम को स्टार्ट करते हैं। 55 सेकंड में हमने इसको सॉल्व कर लिया पूरा। देख सकते हैं आप लोग इसको। तो ये क्यूब सॉल्व हो गया हमारा। अब इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं हमें टाइमर की, तो हम इसको थोड़ा सा भेज देते हैं। तो अब हम अपने एंगल अब हम सिर्फ 2x2 को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले इसको मैं स्क्रैम्बल कर लेता हूँ। चलें शुरू करते हैं। तो ये हमने स्क्रैम्बल कर लिया है। तो इसके अगर आपने सीखनी तो इससे पहले आपको 3x3 की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। तो अगर आपने नहीं देखा तो मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा 3x3 का ट्यूटोरियल। और अगर आपने 5 हार्डेस्ट पजल की अनबॉक्सिंग देखनी है तो उसका भी ट्यूटोरियल उसकी भी वीडियो आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, मैं डाल दूँगा। तो चलिए शुरू करें। तो शुरू करते हैं। तो इसके शुरू हम ये जैसे कि 3x3 था ना, उसका तो हमने मिड पॉइंट से शुरू करना होता था, मतलब कि येलो के मिड से। जैसे ये 3x3 है ना, इसके हमने सेंटर से सॉल्व करना था। जैसे कि ये है ना, ये इसके हमने जब सॉल्व करना है इसका सेंटर से पता लगता है, लेकिन इसका सेंटर नहीं है कोई देखने। तो इसका हम कहीं से भी इसकी होल्डिंग पोजीशन, इसको हम कहीं से भी होल्ड करके ना तो इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। जैसे हम 3x3 में नहीं थे लगाते कॉर्नर्स, जैसे कि यहाँ का दिखाता हूँ। पहले हम इसके लगाते थे मिड पॉइंट। जैसे हम इसके लगाते थे ना ये कॉर्नर्स, ये मैच करके सारे, वैसे ही हमने यहाँ पे भी लगाने हैं। तो इसको हम स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पे कोई सा भी वाइट देखना है, जैसे कि हम इसको इससे शुरू कर लेते हैं। तो इससे शुरू करते हैं कि ये है। तो इसको हमने यहाँ पे जहाँ मर्जी रखें। तो हमने ना इसके यहाँ पे पहले अब इस साइड पे वाइट लेके आना है। तो हम देख लेते हैं, ये वाइट है लेकिन इसमें लगना है, एक मिनट, ये यहाँ पे लगेगा। ऐसे इसको कर देंगे। ये ऐसे एक पेयर बन गया ऐसे। तो इसको भी यहाँ पे ये एक पूरी लेयर बन गई है। ये देखो, सॉरी कैमरा, ये जैसे इसका बन गया ना, इसका जैसे ये बनता था लेयर, पहली लेयर, तो इसकी ऐसे बनती है। एक मैं आपको फिर से बता देता हूँ।
ये हमारा हमने कोई सा कहीं ये नहीं कि ज़रूरी है ये, कहीं से भी हम देख के, तो जैसे कि मैं अब ये वाला ले लेता हूँ, तो इसको हमने ऐसे नहीं करना कि ये वाइट है इसके साथ हमने इसको इंजेक्ट कर इसको भी लगा देना, या इसको भी हमने इसको ऐसे लगा देना, नहीं। लेकिन यहाँ पे कलर मैच नहीं हो रहे तो इसने यहाँ पे नहीं आना, जिसकी जो जगह उसको वहाँ पे करना है। जैसे कि ये हो, ये ये जैसे अब सारे एक लाइन से आए हैं। ये करने के बाद हमने ये वाइट को हमने नीचे कर देना है और ऊपर से अब येलो लगाएंगे। जैसे ये है ना, वाइट के ऊपर हम फिर वाइट यहाँ पे फर्स्ट लेयर के बाद इनको सॉल्व करते थे, फिर इस मतलब कि इन सब को सॉल्व करते थे, लास्ट में जाके येलो को करते थे। लेकिन इसमें ना हमने पहले ये वाइट को करना है, फिर येलो को करना है, फिर इसको करना है, आखिर पे इन सबको करना है। तो ऊपर अच्छा, तो हमने नीचे से सॉल्व कर लिया। तो ऊपर मैंने बताया आपको येलो सारा लगाना है, लेकिन कैसे लगाना है, इसके चार वो होते हैं, आर आर यू आर प्राइम यू प्राइम। जैसे कि हम इस पर नहीं लगाते लास्ट पे, जब हमारा सारा सॉल्व हो जाता है तो जैसे सॉल्व है सारा, बस इन्होंने ट्विस्ट होना है, इन्होंने ना ऐसे लगना है, इन्होंने सही हो गया ना ऐसे। लेकिन इसको हम लगाने के लिए हमारा एक एल्गोरिथम होता है ना, तो उस वो एल्गोरिथम हमने यूज़ करना है। क्या था, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, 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 आर यू आर प्राइम यू प्राइम। तो ये चार थे, तो इससे ये लगाते हैं ऐसे। ये ऐसे हम लगाते हैं ना इसको, तो वैसे ही हमने ना इसको नीचे करके तो वही लगाना है, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम। तो इस पे भी हमने वैसे ही लगाना है इसको, लेकिन हमने वाइट को ऊपर करना है, इसको नीचे। तो फिर हमने वो लगाना है, क्या था, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। ये लग गया। तो फिर हमने इधर ही लगाना है, ये नहीं कि इधर जाके, इधर ही है तो इसको यहाँ पे लेके आएंगे, फिर लगाएंगे आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। लग गया। फिर ये इसको भी हम यहाँ पे लेके आएंगे, फिर लगाएंगे आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। ये भी लग गया। आखिर पे ये इसको भी ऐसे, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। ये भी सेट हो गया। तो जब ये भी सारा आ गया टॉप पे, वाइट भी सारा टॉप पे आ गया, तो ये ऊपर जो आ रहा है एल्गोरिथम, इसको लगाना है। ये जो सॉल्व है ना, इसको हमने लेफ़्ट पे रखना है। ठीक है, इसको यहाँ पे लेफ़्ट पे रख के फिर वो वाला एल्गोरिथम लगाना है, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। उसके बाद आर प्राइम, आर फोकस हट गया, आर प्राइम एफ आर टू यू प्राइम, आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम एफ प्राइम, एफ प्राइम। तो ये हो गया हमारा क्यूब सॉल्व। तो इसमें आपको मैं एक और सिचुएशन दिखाता हूँ, अगर वो भी आ जाए तो उसको भी हमने कैसे डील करना है। एक मिनट। हाँ, एक ये भी सिचुएशन है जिसमें हमारा नीचे से भी सॉल्व है, ऊपर से भी सॉल्व है, लेकिन यहाँ पे हमारे कोई कलर नहीं सेम है। ये जैसे कि ये ब्लू भी नहीं है, ऑरेंज भी नहीं है, ग्रीन भी नहीं है, इसके सिर्फ ये एक एक पीस सॉल्व है। ये भी ख़राब है, ये सही है, ये ख़राब है, इसका ये सही है, ये भी ख़राब है, इसका इसका ये सही है, ऐसे। तो फिर हमने इसको कैसे भी होल्ड करके ना हमने, तो ये वाला एल्गोरिथम है, आर यू आर प्राइम एफ सॉरी आर यू आर प्राइम यू प्राइम, उसके बाद आर प्राइम एफ यू टू आर यू प्राइम, आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम एफ प्राइम। तो हमारा ऐसा आ जाएगा जो एक कलर सॉल्व होगा, तो बाकी सारे ख़राब। तो इसको हमने अपने लेफ़्ट में रखना है, तो और फिर आगे से वही है, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर प्राइम एफ आर टू यू प्राइम, आर यू आर यू आर
प्राइम एफ, और इससे हमारा क्यूब सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी और आपने कुछ इससे सीखा तो प्लीज़ इसको लाइक कमेंट शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करके बेल आइकन को दबा दें। तो अगर कोई नहीं समझ आई तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपके लिए फिर एक वीडियो इस तरह की सही और समझा लूँगा। अगर इस वीडियो में कोई मिस्टेक है तो मेरी आज थोड़ी तबीयत डाउन है, मैं आपको इसलिए मेरी थोड़ी सी आपको आवाज़ भी कम लग रही डाउन लग रही होगी, तो इसलिए मुझे कोई गलती होगी तो आपने मुझे कमेंट में ज़रूर बताना है, मैं उसको अगली वीडियो में सही कर लूँगा। मिलते हैं आपसे कल एक नए व्लॉग के साथ। कल मेरा व्लॉग आएगा, तो एक दिन अब मेरा व्लॉग आएगा और एक दिन मेरी अब वीडियो गेमिंग की आएगी, ऐसे ठीक है। तो अब आपसे मिलते हैं कल। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है, मैं आपको एक बार फिर कह रहा हूँ, अगर मेरी वीडियो पसंद आई है इसको लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब मस्ट कर दें। मिलते हैं आपसे नई अगली वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।